Hello everyone, I am Himani Timan Kingra and I am your maths teacher. Today we learn lot of many things from the book Tiny Tots Mathematics Skill Book Primer from Acknowledge series from Amit Publication. And today we will learn subtraction. आप सबको पता है subtraction किसे बोलते हैं? तो आज हम सीखेंगे subtract करना, like minus करना. Look and understand. There are 9 birds in the cage. एक cage में कितनी birds हैं? 9 birds. A child came and opened half of the door of the cage. एक बच्चा आया और इसने क्या करा? Cage के door को half open कर दिया. 4 of the birds flew away. जिसमें से 4 birds उड़ गई. Now there are 5 birds in the cage. पहले कितनी थी हमारी? 9 थी. फिर उसमें से कितनी उड़ गई? 5 उड़ गई. तो आंसर कितना आया हमारा? आंसर हमारी 4. A child came and opened half of the door of the cage. 4 of the birds flew away. एक बच्चा आया और उसने केज का हाफ डोर ओपन कर दिया, जिसमें से हमारी कितनी बर्ड्स उड़ गई? 4 बर्ड्स हमारी उड़ गई. 4 बर्ड्स फ्लू अवे. तो हमारी रेस्ट कितनी बची? नाउ देयर आर 5 बर्ड्स इन द केज. इट शोज out of 9 flew away 4, there remain 5. 9 minus 4 is equal to 5. When we subtract 4 from 9, we get 5. कितनी birds थी पहले? 9. उसमें से कितनी उड़ चुकी है? 4. तो answer क्या आया हमारा? 5. और सब्ट्रैक्शन का साइन क्या होता है? माइनस. काउंट एंड सब्ट्रैक्ट. अब हमें क्या करना है? ऑब्जेक्ट्स को काउंट करना है और उन्हें सब्ट्रैक्ट करना है. लाइक देयर आर 4 मग्स. कितने मग्स है यहाँ पे? 1, 2, 3, 4. राइट नंबर 4. नाउ माइनस 1 मग. अब इसमें से 1 मग को हमने निकाल दिया, तो कितने बचे हमारे पास? 1, 2, 3. 3 mugs are left. Now there are the objects. Now let's count it. 1, 2, 3, 4, 5, 6. आंसर क्या आया हमारा? 6. इधर क्या है हमारे? कितने ऑब्जेक्ट्स है? 1, 2. 6 minus 2 equals to 4. 1, 2, 3, 4. Answer kya aya hamara? 4. Now, there are some more objects. These are the ice creams. 1, 2, 3, 4, 5. Kitni ice creams hai yahan pe hamari? 5 ice creams हैं. और यहाँ पे कितनी है? 1, 2, 3. 5 में से अगर हमारी 3 ice creams चली जाती हैं, तो कितनी बचती है? 1, 2. 5 minus 3, 2. Now there are the keys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. कितनी keys हैं हमारी? 8 keys हैं. 1, 2, 3. जिसमें से 3 कीज हमने ले ली, तो हमारे पास कितनी कीज बची? 1, 2, 3, 4, 5. The answer is 5. Subtract by counting the objects. Write the answers in the boxes. One, two, three, four. कितने लॉक्स हैं यहाँ पे? 4 लॉक्स हैं. माइनस 2 लॉक्स. 1, 2. तो आंसर क्या आया हमारा? 4 माइनस 2 इक्वल्स टू
two. Now there are the pots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. कितने पॉट्स हैं यहाँ पे? 7 माइनस 3, 1, 2, 3. तो हमारा कितना रह गया? 4. The answer is 4. Now rest of the two questions you all have to do in the homework. Now there are the balls in the pictures. Now firstly we have to count the balls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. कितनी balls हैं यहाँ पे? 9. और इसमें से कितनी balls हमने ले ली? Count करिए पहले. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 balls हमने ले ली. तो कितना answer आया हमारा? 9 minus 7 equals to 2. Now there are the cars in the picture. Firstly we have to count it. 1, 2, 3, 4, 5. कितनी cars हैं यहाँ पे? 5. तो हमने 5 इस block में लिख दी. अब minus है. Minus कितनी car करी हमने? 1, 2, 3, 4. So 5 minus 4 equals to 1. Now rest of the two questions you all have to do in the homework. Subtract the numbers and take the right number. आपको numbers को subtract करना है, objects को subtract करना है और आपको right answer पे tick करना है. Firstly, we have to count the objects. 1, 2, 3, 4, 5, 6. यहाँ पे कितना आया हमारा? 6. Minus 1, 2, 3. 6 minus 3 equals to 3. Now there are the ants in the picture. 1, 2, 3, 4. क्या आया हमारा? 4 ants. Minus 1, 2, 3. यहाँ पे क्या आया? 3. So 4 minus 3 equals to 1. Now rest of the two questions you all have to do in the homework. Now there are the balls. Firstly, we have to count the balls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. There are 9 balls. Now, with 1, 2, 3, 4, 5. 9 minus 5 equals to 4. The answer is 4. Now there are the kites. Firstly, we have to count the kites. 1, 2, 3, 4, 5. कितने kites हैं यहाँ पे? 5. अब 5 में से 3 kites हमारे पास आ गई. 1, 2, 3. तो 5 minus 3 equals to 2. Now, rest of the two questions you all have to do in the homework. Look at the example and subtract. Now, look here. There are so many eggs in the picture. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. कितने eggs हैं total? 10 eggs हैं. अब आप देखेंगे कि black cross कितने eggs पे लगा है? 1, 2, 3, 4, 5. 5 eggs पे लगा है. तो answer क्या आया? 10 minus 5 equals to 5. अब यहाँ पे कितने हैं? There are so many doors. तो हम doors को पहले count करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5. अब कितने doors को cut किया है? 1 door को cut किया है. तो 5 minus 1 equals to 4. Now there are so many helicopters. Firstly we have to count it all. 1, 2, 3, 4, 5. टोटल कितने हैं हमारे? 5 हैं. और ब्लैक क्रॉस कितने हेलीकॉप्टर्स पे है? 2 हेलीकॉप्टर्स पे है. तो हमारा आंसर क्या हुआ? 5 माइनस 2 इक्वल्स टू 3. नाउ देयर आर द ऑब्जेक्ट्स. फर्स्टली वी हैव टू काउंट इट. 1, 2, 3,
फाइव सिक्स, कितनी कार्स हैं? सिक्स कार्स हैं। काउंट करो आप अपनी फिंगर से, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कितनी से कार्स हैं? सिक्स। अब इसमें से कितनी कार्स पे क्रॉस लगा है? वन टू थ्री। तो आप पहले अपनी सिक्स फिंगर्स को ओपन करेंगे, ठीक है। अब कितनी फिंगर, अब कितनी कार्स पे क्रॉस लगा है? थ्री कार्स पे। तो आप क्या करेंगे? थ्री फिंगर्स को बंद कर लेंगे, क्लोज कर लेंगे। नाउ आंसर इज थ्री। हमारे पास कितनी फिंगर्स बची है? वन टू थ्री, आंसर इज थ्री। नाउ देयर आर सो मेनी बैग्स, फर्स्टली वी हैव टू काउंट ऑल द बैग्स, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। कितने बैग्स है? नाइन बैग्स है। नाउ काउंट ऑन योर फिंगर्स, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। नाउ अब पहले देखेंगे हम कि कितने बैग्स पे ब्लैक क्रॉस है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। सो हमने कितने काउंट करे थे पहले? नाइन, ठीक है। अब हमारा कितने बैग्स को कट किया हुआ है? सिक्स बैग्स को कट किया है। तो आप सिक्स बैग्स को काउंट करके फिंगर्स को क्रॉस कर दीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। हमारी कितनी फिंगर्स बची? थ्री। तो आंसर क्या आया हमारा? थ्री। स्ट्राइक आउट द ऑब्जेक्ट्स टू सबट्रैक्ट। अब हमारा, हमें क्या करना है यहाँ पे? लेमन्स, लेमन्स कितने हैं? वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। तो हमने सबसे पहले बिगेस्ट नंबर लिखा सेवन। अब कितने लेमन्स को कट किया है? टू लेमन्स को कट किया है। तो सेवन माइनस टू इक्वल्स टू फाइव। नाउ वी हैव द ऑब्जेक्ट्स ऑफ टेलीविजन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। कितने हैं हमारे पास? सिक्स हैं। और हमें कट कितने टीवीज को करना है? थ्री टीवीज को करना है, वन टू थ्री। तो हमारे पास कितने बचे? थ्री। सिक्स माइनस थ्री इक्वल्स टू थ्री। नाउ वी हैव द बॉटल्स, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। तो हमारे पास क्या आ गया? नंबर नाइन। नाइन माइनस फाइव, तो हमें अब पहले फाइव बॉटल्स को कट करना है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो हमारे पास कितनी बॉटल्स बची? वन टू थ्री फोर। और हमारा आंसर क्या आया? फोर। अब यहाँ पे क्या है? बर्ड्स की पिक्चर्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट। कितनी बर्ड्स हैं टोटल में? एट। अब हमें कितना माइनस करना है? एट माइनस थ्री, तो हमें थ्री बर्ड्स को कट करना है, वन टू थ्री। तो हमारे पास कितनी बर्ड्स बची? वन टू थ्री फोर फाइव। आंसर इज फाइव। नाउ वी हैव द डॉग्स, वी हैव द टॉयज, वन टू थ्री फोर फाइव। कितनी डॉल्स हैं? फाइव। देखो यहाँ पे फाइव ऑलरेडी दिया है, तो फाइव माइनस फोर। अब हमें देखना है कि फाइव माइनस फोर इक्वल्स टू हमारा आंसर क्या है। तो हमें फोर डॉल्स को कट करना है, वन टू थ्री फोर। फाइव माइनस फोर इक्वल्स टू वन। नाउ यहाँ पे देखिए आप कितनी सारी आइसक्रीम्स हैं। पहले हम अपनी आइसक्रीम्स को काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। देखो ऑलरेडी यहाँ पे नंबर नाइन दिया है, नाइन माइनस थ्री, थ्री का मतलब हमें यहाँ पे थ्री आइसक्रीम्स को कट करना है और फिर देखना है कि हमारा आंसर क्या आता है। तो हम पहले थ्री आइसक्रीम्स को कट करेंगे, वन टू थ्री, और हमारी रिमेनिंग आइसक्रीम्स क्या हुआ हमारा आंसर। तो हम इसको काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। नाइन माइनस थ्री इक्वल्स टू सिक्स। नाउ रेस्ट ऑफ द टू क्वेश्चंस यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क।
subtract and encircle the correct answer. अब आपको माइनस करना है और करेक्ट आंसर को सर्कल करना है. 3 minus 1. Firstly, we have to open our 3 fingers. 1, 2, 3. Right? अब हमें माइनस कितना करना है? 1. तो आप 1 finger अपनी क्लोज कर लो. तो हमारा आंसर क्या हुआ? 2. हमारा क्या आंसर हुआ? आंसर 2. अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 5 minus 4. Now, firstly, we have to open 5 fingers. 1, 2, 3, 4, 5. अब हमें इसमें कितना माइनस करना है? नंबर 4 माइनस करना है. तो आप अपनी 4 fingers को क्लोज कर लोगे. 1, 2, 3, 4. हमारे पास कितना आंसर बचा? 1. कितनी फिंगर्स हमारे पास रह गई? 1. 8 minus 5. Firstly, you all have to open your 8 fingers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. अब 8 में से कितना माइनस करना है आपको? 5 माइनस करना है. तो हम 5 फिंगर्स को क्या करेंगे? क्लोज कर देंगे. 1, 2, 3, 4, 5. तो हमारे पास आंसर कितना बचा? हमारे पास कितनी फिंगर्स रह गई है ओपन? 1, 2, 3. तो हमारा आंसर क्या हुआ? 3. नाउ रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क. सिक्स माइनस वन. ओपन 6 fingers. 1, 2, 3, 4, 5, 6. हमारे पास कितनी फिंगर्स है? 6. अब हमें क्या करना है? 6 minus 1. तो 1 finger को आप क्लोज कर लो. राइट? तो आपके पास कितनी फिंगर्स बची? 5. 1, 2, 3, 4, 5. नाउ आंसर इज 5. 8 minus 2. तो 8 fingers पहले हमें काउंट करनी है. 1, 2, 3, 4, 5. और माइनस कितना करना है इसमें से? 2 माइनस करना है. राइट? तो आप 2 fingers को क्लोज कर लो. तो 8 minus 2 equals to 5. नाउ रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क. सब्ट्रैक्शन बाय फिंगर काउंटिंग. एग्जाम्पल 5 minus 2. 5 minus 2. आपको पहले अपनी 5 fingers को ओपन करना है. नाउ विच इज द स्मॉलर नंबर. अब इन दोनों में से कौन सा नंबर स्मॉल है? Here 2. 2 number is smaller. Now close 2 fingers. आपको अपनी 2 fingers को close करना है. Then count the remaining fingers. अब आपको remaining fingers को count करना है. 1, 2, 3. तो हमारा answer क्या आया? 5 minus 2 equals to 3. Subtract by using fingers. Firstly, we have to open our 7 fingers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. अब 7 माइनस क्या है? 2. तो आपको 2 fingers को क्या करना है? सबसे पहले आप देखेंगे कि स्मॉलर नंबर कौन सा है. हमारा 7 से स्मॉलर नंबर क्या है? 2. तो आपने क्या करना है? 2 नंबर को अपनी 2 fingers को क्लोज करना है. अब देखना है आपके पास कितनी फिंगर्स ओपन है. 1, 2, 3, 4, 5. आंसर क्या आया हमारा? 5. सेम आपको यहाँ पे करना है. 6 minus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. आपने पहले 6 fingers को ओपन करा. अब आपको 2 fingers को क्या करना है इसमें से? माइनस करना है. 1 क्लोज कर लो. 2 finger क्लोज कर लो. अब आपके पास कितनी फिंगर्स बची? 4 fingers. 1, 2, 3, 4. आंसर क्या आया हमारा? Now rest of the questions you all have to do in your homework.
4 minus 3. Firstly, you all have to open your 4 fingers. Chalo sab mere saath open karo 4 fingers. 1, 2, 3, 4. Apne 4 fingers ko open kar liya. Ab hume minus kitna karna hai isme se? 3. To ab aapko kya karna hai? Apne 3 fingers ko close karna hai. 1, 2, 3. To aapke paas open kitni fingers reh gayi hai? Only 1. तो आपका आंसर क्या आया 1 4 minus 3 equals to 1 अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 minus 1 तो आपको क्या करना है अपनी 7 फिंगर्स को ओपन करना है चलिए सब मेरे साथ करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 राइट अब आपको माइनस कितना करना है इसमें से 1 का 1 फिंगर को क्लोज कर लीजिए अब आपके पास कितनी फिंगर्स बची 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो आपका आंसर क्या आया? 6. Now, rest of the questions you all have to do in your homework. Subtraction by strokes. हमने जैसे addition करा था strokes से, आज हम सीखेंगे subtraction by strokes. Draw 8 lines for number 8. Cut out 2 lines for 2. Count all remaining lines and write the answer. यहाँ पे question क्या कह रहा है? आपको पहले 8 number के लिए कितनी lines draw करनी है? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. आप सबको समझ में आ रहा है? अब हमें क्या करना है? इसमें से cut out 2 lines. 1, 2. हमने कितनी cut करी है? 2 कट करी है तो अब इसमें से देखना है हमें कि कितने स्ट्रोक्स हमारे लेफ्ट हैं 1 2 3 4 5 6 सो 8 minus 2 equals to 6 तो हमारा आंसर क्या आएगा 6 मेक स्ट्रोक्स एंड सबट्रैक्ट देम अब हमें क्या करना है हमने जैसे एडिशन में स्ट्रोक्स करे थे वैसे ही हम सबट्रैक्शन में स्ट्रोक्स करेंगे 1 2 3 4 5 6 राइट अब हमें क्या करना है इसमें कितना नंबर दिया है हमें 2 तो हमें 2 स्ट्रोक्स को कट करना है 1 2 हमने 2 स्ट्रोक्स को कट कर लिया अब हमें देखना है कि हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे हैं 1 2 3 4 6 minus 2 equals to 4 now make 8 strokes for number 8 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8. अब इसमें से हमें कितना 5, कितना माइनस करना है? माइनस 5. 1, 2, 3, 4, 5. तो कितने स्ट्रोक्स हमारे पास बचे? 1, 2, 3. 8 minus 5 equals to 3. Now we have to 4 strokes for number 4. 1, 2, 3, 4. राइट अब हमें कितनी स्ट्रोक्स को कट करना है 3 स्ट्रोक्स को 1 2 3 तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे 1 4 minus 3 equals to 1 नाउ रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज 6 minus 3. Firstly, we have to make 6 strokes for number 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. आप सबको समझ में आ रहा है? अब यहाँ पे कितना minus करना है हमें? 3 minus करना है. तो हम कितने strokes को cut करेंगे? 3 strokes को cut करेंगे. 1, 2, 3. अब हमारे पास कितने strokes बच गए? 1, 2, 3. The answer is 3. Now, next question is 9 minus 2. So, how many strokes we have to make? 9. Very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Now, how many strokes we have to cut from this? 2 strokes we have to cut from this. 1, 2. Now, how many counts we have to count that we have how many strokes left? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. The answer is 7. Now, rest of the questions you all have to do in your homework.
सब्ट्रैक्ट द फॉलोइंग नंबर्स. अब हमें नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करना है, कैसे करना है? हॉरिजॉन्टल, 4 माइनस 2. तो हम सबसे पहले स्ट्रोक्स को बनाएंगे, 1 2 3 4. अब इसमें से कितने माइनस करना है? 2 माइनस करना है, 1 2. कितने स्ट्रोक्स बच गए? 2. तो आंसर क्या हुआ हमारा? 2. 3 माइनस 2, 1 2 3. राइट. अब हमें कितने स्ट्रोक्स को कट करना है? 2. 1 2. हमारे पास कितना बचा? नंबर 1. आंसर क्या हुआ? 3 माइनस 2 इक्वल्स टू 1. 1 2 3, हमने 3 स्ट्रोक्स बनाए 3 नंबर के लिए, और 1 स्ट्रोक हमने इसमें से कट कर दिया. तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे? 2. 3 माइनस 1 इक्वल्स टू 2. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज 7 माइनस 4. फर्स्ट वी हैव टू मेक 7 स्ट्रोक्स. 1 2 3 4 5 6 7. अब हमें माइनस कितना करना है? नंबर 4. तो हम 4 स्ट्रोक्स को कट कर देंगे. 1 2 3 4. अब हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे? 1 2 3. 3 स्ट्रोक्स आर लेफ्ट. तो आंसर क्या हुआ हमारा? 7 माइनस 4 इक्वल्स टू 3. नाउ रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क. नाउ वी हैव टू मेक 5 स्ट्रोक्स फॉर नंबर 5. 1 2 3 4 5. अब हमें कितना माइनस करना है इसमें से? 1 माइनस करना है. तो हम 1 स्ट्रोक को कट कर देंगे. तो कितने लेफ्ट बचे हमारे पास? 1 2 3 4. आंसर क्या आया हमारा? 4. नाउ 9 माइनस 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. अब इसमें से हमें कितने स्ट्रोक्स को माइनस करना है, कितने स्ट्रोक्स को कट करना है? 3. 1 2 3. नाउ काउंट द लेफ्ट स्ट्रोक्स. 1 2 3 4 5 6. 9 माइनस 3 इक्वल्स टू 6. 6 माइनस 5. 1 2 3 4 5 6. अब हमें कितने स्ट्रोक्स को कट करना है? 5 स्ट्रोक्स को कट करना है. 1 2 3 4 5. अब कितने लेफ्ट बचे हमारे पास? 1 स्ट्रोक इज लेफ्ट. नाउ रेस्ट ऑफ द वर्क यू ऑल हैव टू डू इन द होमवर्क. सब्ट्रैक्शन ऑन द नंबर 9. आज हम सीखेंगे नंबर 9 से सब्ट्रैक्शन करना. 8 माइनस 3. हमारे पास नंबर 9 है, 0 से स्टार्ट है और 10 पे खत्म है. तो हमें क्या करना है? 0 से नंबर 8 पे हमने क्या करा? जंप करा. राइट. अब हमें क्या करना है? -3. तो हम -3 हम बैकवर्ड काउंटिंग में चलेंगे. 1 2 3. राइट. तो हमारा आंसर क्या आया? 5. 8 माइनस 3 इक्वल्स टू 5. अब यहाँ पे सीखेंगे हम, हमारा नंबर है 9 माइनस 5. तो हमें 0 से जंप कहाँ पे करना है? नंबर 9 पे, क्योंकि हमें यहाँ पे क्या नंबर दिया है? 9. तो जंप करेंगे जल्दी से. ये हमने जंप कर लिया नंबर 9 पे. आप सबको समझ में आ रहा है? यहाँ पे हमारा क्या था? 9. तो हमें क्या करना है? 0 से जंप करना है नंबर 9 पे. 9 माइनस 5. अब हमें क्या करना है? हमें बैकवर्ड काउंटिंग में जंप करना है, वापस जाना है. 1 2 3 4 5. राइट. हमने सबसे पहले 0 से 9 पे जंप करा और हम 9 से ही काउंट करेंगे. 1 1 2 3 4 5. तो हमारा आंसर क्या आया यहाँ पे? 4. राइट. 7 माइनस 2. अब हमें क्या करना है? 0 से कहाँ पे जंप करना है? नंबर 7 पे. नंबर 7 कहाँ पे है? ये रहा हमारा नंबर 7. तो हमें 0 से क्या करना है? 7 पे जंप करना है, -2. अब 7 में से -2 करना है, तो हम 7 से ही बैकवर्ड काउंटिंग में चलेंगे. 1 2. तो हमारा आंसर क्या आया? 5.
7 minus 2 equals to 5. Next question. फाइव माइनस फोर, तो हमने जीरो से कहाँ पे जाना है, नंबर फोर पे. उसके बाद माइनस कितना करना है हमें, फोर, वन टू थ्री फोर. तो हमारे पास कितना बचा, कितना बचा हमारे पास, वन. वन, क्योंकि हमने जब कहाँ तक करा था, बैकवर्ड काउंटिंग में वन तक करा था. सिक्स माइनस फोर, सिक्स कहाँ पे है हमारा, गेरा नंबर सिक्स. अब हमें कितना करना है इसमें, फोर, वन टू थ्री फोर. कहाँ पे आया हमारा फोर, नंबर टू पे. तो हमारा आंसर क्या हो गया, टू. सब्ट्रैक्शन ऑफ जीरो, अब हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे जीरो से. There are four cups on the table. आप यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं, एक टेबल है, उसमें कितने कप्स हैं, फोर कप. वन टू थ्री फोर, राइट. नथिंग इज रिमूव्ड फ्रॉम द टेबल. अब आपने यहाँ पे देखा कि टेबल पे यहाँ पे फोर कप्स थे और अभी भी यहाँ पे फोर कप ही हैं. वन टू थ्री फोर, द सेम फोर कप्स रिमेन ऑन द टेबल. और फोर कप अभी भी टेबल पे रिमेन है, एक कप भी इसमें से हटा नहीं है. सो फोर माइनस जीरो इक्वल्स टू फोर. इन द सेम वे फाइव माइनस जीरो इक्वल्स टू फाइव. ऐसा क्यों हुआ, व्हेन जीरो इज सब्स्ट्रैक्टेड फ्रॉम एनी नंबर. जब हमारा जीरो किसी भी नंबर से माइनस होता है, सब्ट्रैक्ट होता है, द नंबर रिमेन्स द सेम. तो हमारा नंबर क्या आता है, सेम आता है. लाइक एट माइनस जीरो इक्वल्स टू एट. नाउ देयर आर सेवन बैलून्स इन राजू'स टेंट. राजू के पास में कितने बैलून्स है, सेवन बैलून्स. ऑल द बैलून्स फ्लू अवे, सारे बैलून्स उड़ चुके हैं. देयर विल बी नथिंग लेफ्ट इन राजूज हैंड. अब जब सारे बैलून्स स्काई में जा चुके हैं तो राजू के हाथ में क्या बचा, कुछ भी नहीं बचा. व्हेन अ नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम इटसेल्फ यू गेट जीरो. अगर नंबर When a number is subtracted from itself, we get zero. Like we find that 7 minus 7. यहाँ पे 7 balloons हैं, right? यहाँ 7 balloons उड़ चुके हैं. तो 7 minus 7 equals to zero. क्योंकि अब राजू के पास तो कुछ भी नहीं बचा. In the same way, 9 minus 9 equals to zero. 6 minus 6 equals to zero. Subtract the following numbers horizontally. अब हमें क्या करना है, numbers को subtract करना है. 6 minus 0. अभी हमने क्या सीखा था कि हमारा अगर number 0 किसी number से भी subtract होता है, minus होता है, तो हमारा number क्या आता है, सेम आता है. 6 माइनस 0 इक्वल्स टू 6. 3 माइनस 0 इक्वल्स टू 3. 5 माइनस 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. अगर हम स्ट्रोक्स की हेल्प से भी सीखते हैं तो कैसे सीखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. अब सारे स्ट्रोक्स को हमने कट कर दिए तो हमारे पास आंसर क्या आया, जीरो. फाइव माइनस फाइव इक्वल्स टू जीरो. थ्री माइनस थ्री इक्वल्स टू जीरो. नाउ रेस्ट ऑफ द एक्सरसाइज यू ऑल हैव टू डू इन द होमवर्क. Subtract the following numbers vertically. अब हमें क्या करना है, वर्टिकली नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करना सीखना है.
4 माइनस 0, तो मैंने आपको बताया था 0 नंबर किसी भी नंबर से माइनस होगा तो हमारा नंबर सेम आएगा। 4 माइनस 0 इक्वल्स टू 4, 6 माइनस 6, अब दोनों नंबर्स सेम है तो आंसर क्या आएगा 0, 6 माइनस 6 इक्वल्स टू 0, 9 माइनस 9 इक्वल्स टू 0, 1 माइनस 0 इक्वल्स टू 1। नाउ रेस्ट ऑफ द एक्सरसाइज यू ऑल हैव टू डू इन द होमवर्क। Subtraction of one digit number from two digit number. To subtract a one digit number from a two digit number, we subtract the ones digit first. हमें क्या करना है, हम जैसे addition में ones वाले digit को पहले add करते थे, उसी तरीके से हमें ones वाले digit को subtract भी पहले करना है. And write the tens digit as it is. Example 65 minus 4. तो हमने क्या करा यहाँ पे, 5 strokes बनाए पहले, 1, 2, 3, 4, 5. अब इसमें से हमने कितने strokes को कट करा, 4 strokes को कट करा, 1, 1, 2, 3, 4, right? तो हमारे पास आंसर क्या आया, 1. और हमने tens में हमारे पास सिर्फ एक digit थी 6, तो हमने 6 को as it is ऐसे ही लिख दिया. Now, next question is 66 minus 4. So, firstly, we have to make 6 strokes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right? अब हमें क्या करना है? इसमें 4 strokes को हमें cut करना है. 1, 2, 3, 4. अब हमारे पास कितने strokes बचे? 2 strokes बचे. 6 minus 4 equals to 2. और tens में हमारे पास सिर्फ एक नंबर है तो हम 6 को एज इट इज ऐसे ही लिख देंगे. तो हमारा आंसर क्या हुआ, 66 माइनस 4 इक्वल्स टू 62. 33 माइनस 3, अब हमें क्या करना है, हमें 3 स्ट्रोक्स को बनाना है. फर्स्टली वी हैव टू मेक 3 स्ट्रोक्स को 3 नंबर, 1, 2, 3. अब हमें क्या करना है, नंबर 3 ऑलरेडी यहाँ पे दिया है तो हमें 3 स्ट्रोक्स को क्या करना है, कट करना है. 1, 2, 3, तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे, 0 स्ट्रोक्स आर लेफ्ट. तो नंबर क्या आ गया, हमारा आंसर क्या आया, 3 माइनस 3 इक्वल्स टू 0. और यहाँ पे क्या आएगा हमारा, 3, क्योंकि हमारा टेंस में सिर्फ एक डिजिट दी है. तो 33 माइनस 3 इक्वल्स टू 30. Now rest of the two questions you all have to do in the homework. Now our next question is 59 minus 5. Firstly we have to make 9 strokes for 9 number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Now we have to cut 5 strokes, क्योंकि यहाँ पे हमें नंबर क्या दिया है, 5. 1, 2, 3, 4, 5. तो how many strokes we left? How many strokes are left? 1, 2, 3, 4. तो नंबर क्या आया हमारा यहाँ पे, 4. और यहाँ पे क्या आएगा हमारा, 5. Fifty-nine minus 5 equals to 54. Now next question is 35 minus 2. Firstly we have to make 5 strokes. 1, 2, 3, 4, 5. अब हमें कितना नंबर माइनस करना है इसमें से, 2 माइनस करना है. तो हम कितने कट करेंगे strokes? 2. Yes, you all are right. 1, 2. तो अब हमारे पास कितने strokes रह गए हैं? 1, 2, 3. 3 strokes are left. और यहाँ पे क्या आएगा हमारा, 3. 35 minus 2 equals to 33. 47 minus 5. Firstly we have to make 7 strokes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. और हमें कितने strokes को कट करना है, 5 strokes को कट करना है. 1,
1 2 3 4 5। तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स रह गए? 2। 7 minus 5 equals to 2। और यहाँ पे क्या आएगा हमारा? 4 as it is, ऐसे ही remain आ जाएगा। 47 minus 5 equals to 42। Now rest of the questions you all have to do in your homework. Story sums on subtraction. अब हम story sums करेंगे। There were 7 mice. यहाँ पे कितने mice है? 7 mice है। 2 went away. 2 चले गए। तो कितने mice है यहाँ पे? 7. जिसमें से 2 हमारे चले गए। तो हमारे पास कितने बचे? 5. देखो, 1 2 3 4 5 6 7, राइट? तो आपने कितना लिखा यहाँ पे? 7, जिसमें से हमें क्या कह रहा है क्वेश्चन में? 2 went away, 2 माइस जा चुके हैं। तो हम 2 माइस को क्या करेंगे? कट करेंगे। 1 2, तो हमारे पास कितने माइस हो गए? 1 2 3 4 5 7 minus 2 equals to 5। There were 7 pencils. Firstly, we have to count the pencils. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kitni pencils hai humare paas? 7 pencils. 4 had no points. Aap yahan pe picture mein bhi dekh rahe honge, 4 pencils ki point nahi hai. Right? How many pencils were there with points? To humare paas points ke saath kitni pencils reh gayi hain? 7 minus 4, देखो, 1 2 3, 7 minus 4 equals to 3. Now there are the birds. There were 6 birds on a tree. एक tree पे कितनी birds थी? 6 birds थी. 4 flew away. 4 flew away. How many birds are left? पहले कितनी थी हमारे पास total? 6. तो हम 6 को ऐसे लिखेंगे. अब उसमें से कितनी बर्ड्स उड़ चुकी है? 4 बर्ड्स फ्लू अवे. तो हमने लिखा 4 माइनस का साइन लगाया और हमारे पास कितनी बर्ड्स रह गई? 1 2, 2 बर्ड्स आर लेफ्ट. नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, There were 8 candles. हमारे पास कितनी candles है? 8. तो आपको पहले लिखना है 8. Rama lit 5 of them. Rama ने कितनी candles को जलाया? 5 candles को जलाया. How many were still left to be lit? तो अब इसमें से कितनी candles रह गई हैं जिसको Rama ने अभी जलाना है? तो 8 माइनस 5, सबसे पहले हम 8 कैंडल्स को काउंट करेंगे. 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है? हमारे पास कितनी आ गई? 8 कैंडल्स. फिर रमा ने क्या करा? 5 कैंडल्स को लिट करा. 1 2 3 4 5. हाउ मैनी वर स्टिल लेफ्ट? तो कितनी लेफ्ट हो गई है हमारे पास? 3. यस, यू ऑल आर राइट. 9 butterflies were sitting on the grass. कितनी butterflies बैठी हैं ग्रास पे? 9 butterflies. 4 flew away, जिसमें से 4 उड़ चुकी हैं. तो हमारे पास कितनी रह गई हैं? काउंट कीजिए. 1 2 3 4 5. 5 butterflies are left. Subtraction of 2-digit numbers by drawing lines without borrowing. When we subtract 2-digit numbers, first we subtract the digit at ones place. हम starting से ये बात सीखते हैं कि हमें सबसे पहले कौन से numbers को subtract करना है? Ones digits को. And then the digits at tens place. उसके बाद हम किसको subtract करेंगे? जो tens digit में. Subtract the given numbers by drawing lines. 1, 2, 3. Right? अब हमें इसमें से कितना नंबर कट करना है? 2. तो आप 2 strokes को कट कर दीजिए. कितना बचा यहाँ पे? 1. 3 minus 2 equals to 1. सबसे पहले हमने किसको करा है यहाँ पे? 1's की digit को करा है. अब हम किसको करेंगे? 10's की digit को करेंगे.
1, 2, 3, 4. अब इसमें से हमें कितने नंबर माइनस करने हैं? 2, 1, 2. तो हाउ मैनी स्ट्रोक्स आर लेफ्ट? 2. द आंसर इज 43 माइनस 22 इक्वल्स टू 21. नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज 97 माइनस 56. तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वंस की दोनों डिजिट को माइनस करना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. आपने पहले 7 स्ट्रोक्स को ड्रॉ करा, अब उसमें से 6 स्ट्रोक्स को हमें कट करना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6. अब कितने स्ट्रोक्स बचे हमारे पास? 1. आपने आंसर लिखा 1. अब हम क्या करेंगे, टेंस वाली दोनों डिजिट्स को हमें क्या करना है, माइनस करना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. अब 9 में से हमें 5 स्ट्रोक्स को क्या करना है, कट करना है. 1, 2, 3, 4, 5. तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे? 4. 9 minus 5 equals 2, 4. Now rest of the 2 questions you all have to do in your homework. Firstly, we have to make 5 straws. So, यहाँ पे number कितना दिया है हमें? 5. 1, 2, 3, 4, 5. अब हमें कितने स्ट्रोक्स को माइनस करना है? 3. 1, 2, 3. 5 माइनस 3 इक्वल्स टू 2. क्योंकि हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे हैं यहाँ पे? 2. 5 माइनस 4. 1, 2, 3, 4, 5. कितने स्ट्रोक्स को माइनस करेंगे? 4. 1, 2, 3, 4. 5 माइनस 4 इक्वल्स टू 1. 77 माइनस 62. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. अब माइनस कितना करना है हमें? 2. 1, 2. तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स लेफ्ट है? 1, 2, 3, 4, 5. द आंसर इज 5. एंड 7 माइनस 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. इसमें से हम कितने स्ट्रोक्स को माइनस करेंगे? बताइए जल्दी से. Yes, you all are right. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो हमारे पास कितने स्ट्रोक्स बचे? ओनली 1 स्ट्रोक. तो आंसर क्या हुआ हमारा? 77 माइनस 62 इक्वल्स टू 1550. नाउ रेस्ट ऑफ द वर्क यू ऑल हैव टू डू इन योर होमवर्क. थैंक यू एवरीवन एंड स्टे एक्साइटेड फॉर दैट ऑफ अनदर वीडियो.